हेलो दोस्तों, मैं आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। और मैं आ चुका हूँ एक नई हॉन्टेड प्लेस पे। वही समय हुआ है रात के 12:30 और मैं आ चुका हूँ बहुत ही भयानक लोकेशन पे। आप देख रहे हो मेरे पीछे है शमशान घाट, वो देखो। ये वही लोकेशन है जहाँ पे मैं पिछली बार आया हुआ था। यार ये है क्या चीज़ है? मतलब यार मैं समझ नहीं पा रहा ये क्या चीज़ मुझे यहाँ पे देखने को मिली। शमशान घाट का लोकेशन। ये वो लोकेशन है यहाँ पर मैं आया हुआ था पिछली बार। यहाँ पर मुझे कुछ आवाज़ सुनने को मिली थी। ये क्या चीज़ है यार? ये है क्या चीज़ यार? मुझे समझ में नहीं आ रहा यार। मुझे लगता है मुझे यहाँ से निकलना चाहिए। मुझे समझ में नहीं आ रहा यार। मुझे निकलना चाहिए यहाँ से।